ऐसे जानवर जो आंखों के सामने होते हुए भी नहीं दिखते हैं। नंबर 1 कैटरपिलर। अगर आप इस वीडियो को ध्यान से देखोगे तो आपको पत्ते के ऊपर कुछ दिखाई देगा। असल में वो कैटरपिलर है, जिसका कलर बैकग्राउंड के साथ इस तरह से मैच हो गया है कि अगर ये ना हिले तो आपको भी ना दिखे। नंबर 2 येलो बॉय पाइथन। वैसे तो ये सांप एक पाइथन की प्रजाति है, लेकिन इसके शरीर में बने पीले और काले निशान की वजह से अगर आप इसे केले के साथ रख दे तो इसे कोई भी पहचान नहीं पाएगा। नंबर 3 लेप्टोसिलेबस। ये मछली सिर से पैर तक पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट होती है, सिवाय इसके आंखों के, और ये सिर्फ तभी दिखाई देती है जब ये लहराती है।